हेलो दोस्तों, आज हम हैं हर की पौड़ी हरिद्वार, जिसका खूबसूरत नज़ारा आपको हम दिखा रहे हैं। जय गंगे माता। जिस घाट को आप देख रहे हैं कूसा घाट है। यहाँ पर ज़्यादातर पिंडदान किए जाते हैं। ये स्पेशली पिंडदान के लिए ही यूज किया जाता है। और आप ये देख सकते हैं, इतना खूबसूरत नज़ारा है यहाँ का। यह जो पुल है वो हाथी वाला पुल है, जो कि ऋषिकेश हाईवे के लिए जाता है, जिससे यात्रीगण आना जाना सभी करते हैं। सुबह का समय है, काफी श्रद्धालु जो है घाट की तरफ आ रहे हैं, और घाट पर कितनी भीड़ है आप ये देख सकते हैं। जल प्रभाव काफी बढ़ा हुआ है, आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत नजारा है।
Mm-hmm.